मैं हूँ फार्म ट्रैक और तेरे को कर दूंगा क्रैक। बेटा मैं हूँ पापा ट्रैक और तेरा कर दूंगा फेल ब्रेक। मेरी कंपनी इंडिया की है तो मेरे फैंस लाइक और फॉलो करो। और बेटा मेरी भी कंपनी इंडिया की है तो मेरे फैंस भी लाइक और फॉलो करो। देखते हैं किसके फैन ज्यादा है। मेरा इंजन 55 HP का पावर देता है और तेरा अच्छा। बस बेटा इतना ही। मेरा इंजन तुझसे ज्यादा 75 HP का पावर देता है। मैं मॉडिफाई होने पर और भी बेहतरीन दिखता हूँ। और तू? बेटा मैं तो बिना मॉडिफाई किए ही तुझसे अच्छा दिखता हूँ। मेरा प्राइस 8 से 9 लाख रुपए है और तू अपना बता। भाई मेरा प्राइस 11 से 12